हेलो दोस्तों, आपका एक और नए वीडियो में स्वागत है। तो फ्रेंड, आज मैं जो बात करूंगा ना वो Redmi Note 9 Pro स्मार्टफोन के बारे में। जी हाँ फ्रेंड, Redmi Note 9 Pro जो स्मार्टफोन है वो हाल ही में चाइना में लॉन्च हो गया है। जी हाँ फ्रेंड, चाइना में यह स्मार्टफोन लॉन्च हो गया है। अब लगभग एक महीने के अंदर अंदर या कह सकते हैं आपको जनवरी के महीने में, जी हाँ फ्रेंड, जनवरी के महीने में आपको यह स्मार्टफोन आपको इंडिया में देखने को मिल सकता है, जो कि काफी बजट स्मार्टफोन है। जी हाँ फ्रेंड, मैं आपको बता दे रहा हूँ यह स्मार्टफोन कैसा रहने वाला है और कैसा नहीं, और यह एक बजट स्मार्टफोन होने वाला है कि नहीं होने वाला है, आपको पूरा जानकारी इस वीडियो में मिलेगा। और हाँ, अगर आप मेरे YouTube चैनल पर नए हैं ना, तो सबसे पहले मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि फ्रेंड मैं एक नॉलेजफुल वीडियो और टेक्निकल वीडियो मैं लाता रहता हूँ। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, जो Redmi Note 9 Pro स्मार्टफोन है ना, वो आपको 6 GB रैम के साथ आ रहा है। जी हाँ फ्रेंड, 6 GB रैम और 8 GB रैम के साथ आ रहा है। और जो इसका बैटरी बैकअप है ना, वो आपको 5000 mAh का, जी हाँ फ्रेंड, 5020 mAh का इसका जो बैटरी बैकअप है वो आपको मिल रहा है। अगर इसके बात करें कैमरे के बारे में, तो इसका कैमरा भी कमाल का है। जी हाँ फ्रेंड, जो कि पीछे का कैमरा है ना, वो आपको इसमें 4 कैमरे देखने को मिलेगा। जी हाँ फ्रेंड, आपको इसमें पीछे 4 कैमरे देखने को मिलेगा, जो कि एक 64 MP का कैमरा है, और जो सेकेंडरी कैमरा है वो आपको 8 MP का है, जो थर्ड कैमरा है वो आपको 5 MP का है, जो आपका फोर्थ कैमरा है वो आपको 2 MP का है। और फ्रेंड, अगर बात करें इसके फ्रंट कैमरे के बारे में, तो इसका फ्रंट कैमरा है वो भी काफी लाजवाब दिया हुआ है। जो कि फ्रंट कैमरा है ना, वो आपको 16 MP देखने को मिलेगा। जी हाँ फ्रेंड, 16 MP इसका फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। और इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया हुआ है और LED फ्लैश लाइट भी दिया हुआ है। और यह एंड्रॉइड 10 पर काम करेगा। जी हाँ फ्रेंड, एंड्रॉइड 10 पर काम करेगा। और फ्रेंड, अगर इसके बात करें ना, जो इसका मतलब कैसा लुक रहने वाला है, तो फ्रेंड आपको इसमें काफी शानदार लुक देखने को मिलेगा। और हाँ फ्रेंड, अगर सबसे मेन बात है ना, इसका बजट आखिर में कितना रहने वाला है, क्योंकि हाल ही में चाइना में लॉन्च हो चुका है। चाइना के अगर प्राइस से कंपेयर करें ना, तो इंडिया का प्राइस लगभग 11 से 12 हजार के बीच में रहेगा। जी हाँ फ्रेंड, 11 से 12 हजार के बीच में आपको यह स्मार्टफोन देखने को मिलेगा। लेकिन फ्रेंड, आपको यह हो सकता है कि जो Redmi Note 9 Pro है ना, वो आपको Note 9 Pro के नाम से न आए, किसी और नाम से आ सकता है। जी हाँ फ्रेंड, क्योंकि जो नाम है ना Redmi 9, वो पहले से इस नाम से स्मार्टफोन आ चुका है, इसलिए हो सकता है Redmi 10 के नाम से आ सकता है। लेकिन खैर, अब आपको जनवरी के महीने में पता चलेगा आखिर में यह किस नाम से आता है। लेकिन फ्रेंड, आपको यह स्मार्टफोन काफी शानदार देखने को मिलेगा। और हाँ, यह बजट स्मार्टफोन देखने को मिलेगा, क्योंकि फ्रेंड आपको इसमें 6 GB रैम दे रहा है, वो भी आपको मात्र 11 से 12 हजार रुपए इसका प्राइस रहने वाला है। तो फ्रेंड, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो ना, नॉलेजफुल लगा हो ना, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और हाँ, अगर मेरे YouTube चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक ऐसे ही इंटरेस्टिंग और कमाल के टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।